ये लड़की इस चारपाई के अंदर करंट की तार लगा देती है और कहती है, अब मुझे अपने बूढ़े ससुर से छुटकारा मिल जाएगा। तभी वहाँ उसका ससुर आकर कहता है, बहू एक गिलास पानी ले आना जरा। तो वो लड़की खड़े होकर अपने ससुर के मरने की इंतजार करने लगती है और इधर वो बूढ़ा ससुर चारपाई पर बैठने ही वाला था। तभी कोई आकर दरवाजा खटखटाने लगता है तो लड़की आकर कहती है, आप बैठिए ससुर जी, मैं देखती हूँ कौन आया है। तो उसका ससुर कहता है, हमारे घर की बहू दरवाजे पर नहीं जाती, तुम जाकर पानी ले आओ, मैं जाकर देखता हूँ। और वो आकर दरवाजा खोलता है तो देखता है कि उसकी बहू के बाप आया हुआ है। तो वो दोनों समधी एक दूसरे से गले मिलते हैं। फिर वो बुढ़ा अपने समधी को अंदर ले जाता है और कहता है, बैठिए इस चारपाई पर। तो वो आदमी बैठने ही वाला होता है। तभी उसकी बेटी दौड़ती हुई आकर कहती है, पापा आप इस चारपाई पर मत बैठिए। तो ससुर कहता है, क्या हुआ बेटा, ये चारपाई तो एकदम साफ सुथरा है। तब लड़की का बाप बैठने लगता है, लेकिन अब जो हुआ उसे पहले लड़की के लिए तो बहुत भर भर के लाइक करते हो। आज देखते हैं हमारी प्यारी माँ के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करता है और कमेंट में 5 बार आई लव मॉम लिखता है। वो चारपाई पर बैठता है और उसे करंट लग जाता है।